তেখেতে কৈ থাকে এনেকুৱা কথা অলপ মামা অকণমান জমনি মানুহ হয় ফানি হয় তেখেতৰ বহুত চাগে তেওঁ চাইণ্টিফিকলি কিবা ৰিচাৰ্চ কৰিছে চাগে হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই পাৰ্চনেলি ৰিভাৰ চাইণ্টিফিকলি ৰিচাৰ্চ কৰি পেলাই আমাক কথাটো কৈছে লগতে এটা চাকৰিও দি দিব লাগে তেতিয়া বেছি ভাল এজনৰ পৰা দুজন এজনে যদি খাব নোৱাৰে আকৌ দুজনক কেনেকৈ খুৱাম আকৌ তিনিজন হ'লে চাৰি এজন হ'লে সেইবিলাক কেনেকৈ খুৱাম নহয় জানো সেইটোৱে কথা ৰিচেণ্টলি পাছত ছাৰখনক চিনি নাপাওঁ বুলি ক'লে যিহেতু বিশ্ব চিনি পায় মামাই চিনি পায় কিন্তু মামী চিনি নাপাওঁ বুলি কৈ দিলে মামী ইনষ্টাগ্ৰামত ফ'ল' কৰি দিছে কিন্তু মামাই চিনি নাপায় মামীয়ে মানে মামাই চিনি নাপায় মামীয়ে চিনি পায় এনেকুৱা হ'ল তেওঁ তেখেতে যিবিলাক বক্তব্য দি থাকে চ' কি ক'ম আৰু আমি উঠি অহা প্ৰজন্ম যদি কমপ্লিকেশ্যন হয় সোনকালে বিয়া নাপাতিলে না মই ভাবিছোঁ যে আমি নিজৰ এইটো নিজৰ কথা এইটো নিজে কেতিয়া বিয়া পাতিব লাগিব এজ মেটাৰ নকৰে এজ আমি এতিয়া এষ্টাব্লিছ হ'ব লাগিব এষ্টাব্লিছ হোৱাৰ পিছত নিজে এটা ডিচিজন ল'ব পাৰিম এতিয়া তেখেতৰ কথা শুনি পেলাই আমি ডিচিজন ল'ব নোৱাৰোঁ ন এইটো পাৰ্চনেল ডিচিজন হয় তো আমি নিজে ডিচিজন লৈ পেলাই বিয়া পাতিব লাগিব সবচে কি মতলব শাদী তো হাৰ কিছু কা আপোনাৰ মৰ্জি হে और बात ऐसा है कि मतलब उसका जब मर्जी हो तभी शादी का कोई ऐसा कोई रोक टोक नहीं है कि 20 साल के बाद करना पड़ेगा 30 साल से पहले करना पड़ेगा उसका अपना पर्सनल लाइफ है वो खुद डिसाइड करेगा कि हाँ अभी मुझे शादी करना है मेरा सोच ऐसा है मतलब शादी के लिए कोई उम्र नहीं चाहिए हाँ एक तो उम्र है कि मतलब 18 साल के बाद ही होगा उसके बाद कोई रोक टोक नहीं है कि हाँ 20 साल से 20 साल के अंदर करना पड़ेगा 30 साल के अंदर करना पड़ेगा ऐसा कुछ नहीं है मुझे नहीं लगता है मेरा पर्सनल नहीं नहीं वो उनका पर्सनल ओपिनियन है और मैं अपना पर्सनल ओपिनियन बोल रहा हूँ मानता नहीं हूँ ऐसा नहीं हाँ स्टेट गवर्नमेंट अगर मतलब बोल दिया तो वो तो मानना पड़ेगा अच्छा अच्छा नहीं नहीं ऐसा मेरे ख्याल में है कि मेरा पर्सनल ओपिनियन है कि कोई ऐसा रोक टोक नहीं है जब मर्जी है अपना मर्जी है जब मर्जी होगा तभी कर लेंगे जब मेरा फील होगा कि हाँ अब मुझे शादी करना है कर लूँगा बस ऐसा ही है हाँ मैं ऐसा ही मानता हूँ एज मैटर नहीं करता क्यों एज मैटर करेगा शायद मतलब शादी के लिए अपना फ्रीडम होना चाहिए अपना सक्सेस होना चाहिए अपने पास काम होना चाहिए मतलब घर चलाने के लिए सेटलमेंट चाहिए बस सेटलमेंट होने जब मुझे लगेगा कि हाँ अब मुझे शादी करना है तब कर लूँगा हाँ मेंटली जब प्रिपेयर होंगे तखते कोई थके इनका कथा मतलब मामा अकमान जमनी मानु है फानी है तखते बहुत सगे तो साइंटिफिकली कि रिसर्च करिसे सगे हिमन्त विश्व शर्मा पर्सनली ৰিভাৰ চাইণ্টিফিকলি ৰিচাৰ্চ কৰি পেলাই আমাক কথাটো কৈছে লগতে এটা চাকৰিও দি দিব লাগে তেতিয়া বেছি ভাল এজনৰ পৰা দুজন এজনে যদি খাব নোৱাৰে আকৌ দুজনক কেনেকৈ খুৱাম আকৌ তিনিজন হ'লে চাৰিজন হ'লে সেইবিলাক কেনেকৈ খুৱাম নহয় জানো সেইটোৱে কথা ৰিচেণ্টলি পাছত ছাৰখনক চিনি নাপাওঁ বুলি ক'লে যিহেতু বিশ্ব চিনি পায় মামাই চিনি পায় কিন্তু মামী চিনি নাপাওঁ বুলি কৈ দিলে মামী ইনষ্টাগ্ৰামত ফ'ল' কৰি দিছে কিন্তু মামাই চিনি নাপায় মামীয়ে মানে মামাই চিনি নাপায় মামীয়ে চিনি পায় এনেকুৱা হ'ল তেওঁ তেখেতে যিবিলাক বক্তব্য দি থাকে চ' কি ক'ম আৰু আমি উঠি অহা প্ৰজন্ম যদি কমপ্লিকেশ্যন হয় সোনকালে বিয়া নাপাতিলে না মই ভাবিছোঁ যে আমি নিজৰ এইটো নিজৰ কথা এইটো নিজে কেতিয়া বিয়া পাতিব লাগিব এজ মেটাৰ নকৰে এজ আমি এতিয়া এষ্টাব্লিছ হ'ব লাগিব এষ্টাব্লিছ হোৱাৰ পিছত নিজে এটা ডিচিজন ল'ব পাৰিম এতিয়া তেখেতৰ কথা শুনি পেলাই আমি ডিচিজন ল'ব নোৱাৰোঁ ন এইটো পাৰ্চনেল ডিচিজন হয় তো আমি নিজে ডিচিজন লৈ পেলাই বিয়া পাতিব লাগিব সবচে কি মতলব শাদী তো হাৰ কিছু কা আপোনাৰ মৰ্জি হে और बात ऐसा है कि मतलब उसका जब मर्जी हो तभी शादी का कोई ऐसा कोई रोक टोक नहीं है कि 20 साल के बाद करना पड़ेगा 30 साल से पहले करना पड़ेगा उसका अपना पर्सनल लाइफ है वो खुद डिसाइड करेगा कि हाँ अभी मुझे शादी करना है मेरा सोच ऐसा है मतलब शादी के लिए कोई उम्र नहीं चाहिए हाँ एक तो उम्र है कि मतलब 18 साल के बाद ही होगा उसके बाद कोई रोक टोक नहीं है कि हाँ 20 साल से 20 साल के अंदर करना पड़ेगा 30 साल के अंदर करना पड़ेगा ऐसा कुछ नहीं है मुझे नहीं लगता है मेरा पर्सनल नहीं नहीं वो उनका पर्सनल ओपिनियन है और मैं अपना पर्सनल ओपिनियन बोल रहा हूँ मानता नहीं हूँ ऐसा नहीं हाँ स्टेट गवर्नमेंट अगर मतलब बोल दिया तो वो तो मानना पड़ेगा अच्छा अच्छा नहीं नहीं ऐसा मेरे ख्याल में है कि मेरा पर्सनल ओपिनियन है कि कोई ऐसा रोक टोक नहीं है जब मर्जी है अपना मर्जी है जब मर्जी होगा तभी कर लेंगे जब मेरा फील होगा कि हाँ अब मुझे शादी करना है कर लूँगा बस ऐसा ही है हाँ मैं ऐसा ही मानता हूँ एज मैटर नहीं करता क्यों एज मैटर करेगा शायद मतलब शादी के लिए अपना फ्रीडम होना चाहिए अपना सक्सेस होना चाहिए अपने पास काम होना चाहिए मतलब घर चलाने के लिए सेटलमेंट चाहिए बस सेटलमेंट होने जब मुझे लगेगा कि हाँ अब मुझे शादी करना है तब कर लूँगा हाँ मेंटली जब प्रिपेयर होंगे